I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Place the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life. Let's go, yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Views like देख सकते हैं पूरी गाड़ी खुल चुकी है। शाहिद भाई ने पूरी गाड़ी खोल दी है और इनका पूरा इंट्रोडक्शन बाद में दूंगा मैं। बाकी टाइम लैप्स में देखिए कि कैसे खुल रही है, ये प्रोसेस क्या है इसका। और ये इंजन खुल चुका है पूरा। hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.
गाड़ी तो मेरी खुल चुकी है और मैं अब गाँव निकल रहा हूँ। यहाँ से मैकेनिक की प्लेटिना मैंने ले ली है और शाहिद भाई की प्लेटिना मेरे पास ही में है। अब यहाँ से निकलते हैं, देखते हैं 15-16 किलोमीटर होगा मेरा गांव और देखते हैं क्या हाल है गोप्रो का, यहाँ की बैटरी का, क्योंकि इसका कोई भरोसा नहीं है। 15-16% चार्ज बढ़ा ले भाई। ये यहाँ से सीधे निकल के हम लोग निकल जाएंगे मेरे गाँव। ओए भाई ब्रेकर बहुत ऑड लग रहा है क्योंकि इतने दिन से रॉयल इनफील्ड चला रहे थे, अब अचानक से प्लेटिना चला रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि हाथ में से उड़ जाएगी अभी ये गाड़ी। अरे भैया कितनी भीड़ है, चला लो यार। मेरा यहाँ सिटी में भी मकान है लेकिन वो पूरा किराए पे दिया हुआ है और माताजी और पिताजी दोनों लखनऊ में ही हैं। मेरा यहाँ कोई रुकने का रीज़न बनता नहीं है, इस वजह से मैं गांव की तरफ प्रस्थान कर रहा हूँ। और थक बहुत गया हूँ गाइस क्योंकि कल से मैं दौड़ ही रहा हूँ और अभी आज सुबह लखनऊ से चल के आया गोरखपुर। अब यहाँ से कल फिर से जाना है शायद गाड़ी का पार्ट्स लेके, तो आप देखते रहिएगा आगे की वीडियोस में, आपको पता लग जाएगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कैसे जा रहा हूँ। मैं देखना चाहता हूँ कि ये पूरी गाड़ी मेरे आंखों के सामने ही बने और ताकि जैसे एक लगाव है मेरा उससे, तो मैं नहीं चाहता कि उसमें कुछ भी एक भी प्रॉब्लम आए, क्योंकि मुझे जब नेपाल जाना है या फिर अदर सिटीज़ में जाना होगा तो मेरा इंजन मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण साबित होगा। तो वहाँ से कोई दिक्कत ना हो, बाकी सारी चीज़ें तो मैं खुद सही कर लूँगा खोल काल के, उतना तो जानता ही हूँ क्योंकि इतने साल से मैं गाड़ी चला रहा हूँ। और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। थक गया हूँ, थोड़ा पीठ में दर्द है क्योंकि उतना राइड करने की आदत नहीं है, बट अब यूज़ टू हो रहा हूँ मैं, धीरे धीरे वो आदत लग जाएगी और अब तो देह राइड पे राइड ही आएगी और उसकी चिंता आप लोग बिल्कुल ना करें। बीच बीच में थोड़ा शॉर्टेज हो जाता है क्योंकि गांव की तरफ थोड़ा नेटवर्क का इशू रहता है या एडिटिंग में समय नहीं मिला, बट जैसे ही मेरे को टाइम मिलेगा मैं तुरंत एडिट करूँगा, अपलोड करूँगा सारी वीडियोस। आप ऐसे प्यार बरसाते रहिए और सपोर्ट करते रहिए, बहुत आगे जाना है। अभी तो स्टार्टिंग है 7-3। और हाँ, कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर मोर देन 300 सब्सक्राइबर फैमिली ऑन माई यूट्यूब चैनल द UP444 राइडर। ये एक मेरे लिए बहुत गर्व की बात है कि मेरा जो एक सपना है और उसको मैं पूरा करते करते अगर मैं कुछ पैसे भी कमा लूँ जिससे मैं आगे की राइड्स वगैरह करूँगा, आप समझ सकते हैं। घर से देखिएगा, आप लोग के फैमिली मेम्बर्स भी होंगे, तो अगर आपको अपना पैशन फॉलो करना है और उसके साथ साथ आपको पैसे भी कमाने हैं उसके साथ, तो आपको उसके लिए 4 गुना मेहनत करनी पड़ेगी। मेरे साथ वही चीज़ें हो रही हैं। मेरा बहुत बचपन का सपना है ट्रैवलिंग एंड यूट्यूब, ये वो 5 साल मैंने दिए यूट्यूब को, सीखा बिल्कुल बारीकी से। फिर मैंने ये डिसीज़न लिया घर वालों से बात करके, सबसे बात करके, और आप लोगों से भी बात कर रहा हूँ क्योंकि आप भी तो फैमिली ही हैं। आप नहीं बढ़ाएंगे तो हम आगे बढ़ेंगे कैसे। ऐसे ही प्यार बरसाते रहिए। बाकी हम यहाँ से निकल रहे हैं, गाँव पहुँचते हैं और देखते हैं कि अगर रात में चार्ज हो गया मेरा गोप्रो तो सुबह मैं गोरखपुर जाऊंगा तो उसकी रिकॉर्डिंग आपको करके दिखाऊंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए और सबका ध्यान रखिए, मास्क पहन के रखिए और गाइडलाइंस जो दी गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा थ्रू आउट दिस कोविड सेशन, उसको ध्यान में रखें और अपने साथ साथ पूरे दुनिया का सबका ख्याल।